अरे यार, भौंकने अब वाले भौंकने वाले एरोप्लेन एरोप्लेन हो हवा रहे में हैं उड़ अभी रहे हैं। एरोप्लेन भी भौंक रहे हैं भविष्य अभी में उड़ना देखिए आसान हो भविष्य चुका में है। उड़ना अब हो गया आइसक्रीम वाला आसान। भी हेलीकॉप्टर ये से आता भाई है, साहब जिसे आइसक्रीम खरीदने ले के लिए से नमूना ऊपर भी ये हेलीकॉप्टर से नमूना आता भी है। ये ऊपर में मैडम आता है अपने लेने के कुत्ते लिए को और ये हवा में मैडम टहला रही हैं। कुत्ता को ऊपर में अब घुमा रहे एरोप्लेन के हैं ऊपर ही और लोगों ने ये घर बना साला सब रखा है। तो एरोप्लेन पे ही घर बना रखा है। यह बहुत खतरनाक अब एरोप्लेन ये है। देखो चालू गजब करते का ही इसके एरोप्लेन विंग्स है उड़ इसका जाते छतरी उड़ जाता है ये हैं। इस साला यूं ही एरोप्लेन रह का जाता है टायर ये बॉडी से भी देखिए बड़ा है। एरोप्लेन इसका फिजिक्स वाला से पढ़कर हिम्मत इन से दोनों ने भविष्य में गायब ये होने वाला साला हवाई सब जहाज बना लिया वैज्ञानिक है। पढ़ के गायब होने अब वाला हवाई जहाज हेलीकॉप्टर में बना हाथ लेता है डालकर अब ये शीशा भी देखिए साफ कर शीशा सकते हैं। इन हाथ लोगों डाल ने के तो भी हवाई साफ कर जहाज लेते पर हैं ही ये साला स्विमिंग सब पूल बना स्विमिंग रखा पूल है। जहाज पे ही बना रखा है।